नमस्ते दोस्तों, वेलकम बैक टू अ चैनल हैप्पी दीपक स्टोरीज में। और आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और हमारा चैनल जरूर देख रहे होंगे। तो दोस्तों मैं अब सब कुछ अपना काम करके बैठा था, लेकिन अभी उठ गया। पर आप उठे क्यों वहां से, ये बताओ पापा। प्यारी प्यारी अखियां, प्यारी प्यारी बातियां। कैसन बा हैप्पी? बाबा स्माइल करो, बाबा स्माइल करो बेटा, स्माइल। चीज वोट करो सपोर्ट करो। क्या हुआ? ऐसे टुकुर टुकुर क्यों देख रही हो? कुछ बोलना चाहती हो? बोलो। कुछ बोलना चाहती हो बेटा तो बोल दो। कितना सोना तुझे रब ने बनाया, जी कर देखता रहूं। कितना सोना तुझे, मेरा बाबा कितना सोना बच्चा। रुको दोस्तों, मैंने हैप्पी के लिए शॉपिंग की थी, तो मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने क्या शॉपिंग किया है। शॉपिंग किया मैंने हैप्पी के लिए, क्रिसमस के लिए, मेरे बाबा के लिए, मेरे बेटू के लिए। दिखाती हूँ है बेटा, दिखा मत, दिखा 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 दिखा। ये देखिए दोस्तों ये क्या करी हो? मैंने आपके लिए लाया था हैप्पी। दोस्तों देखिए, ये लाया था मेरे हैप्पी के लिए। कैसा लग रहा है मैं? अरे वाह मम्मा, कितना प्यारा बच्चा। कैसा लग रहा है हैप्पी, बताओ मुझे। गुस्सारे गुस्सारे तो दोस्तों, मैंने हैप्पी के लिए ये शॉपिंग की थी क्रिसमस में। देखिए उसको तोड़ रहा है हैप्पी बेटा। अरे एक चीज महंगा है बाबा। तो ये मैंने हैप्पी के लिए लेके आई थी, और ये भी जो मैं डेकोरेट करूंगी उस दिन हैप्पी को। हैप्पी कैसा बच्चा, एकदम नॉटी बॉय है, नॉटी बॉय। लो निकाल दूं? नाराज नहीं होते बाबा। चलो लो निकाल दूं? अरे ट्री उस दिन बनना अभी। बाबा कितना मस्ती करते हो आप। हाँ कितना मस्ती करते हो, हाँ कितना मस्ती। कुछ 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 मारा बाबा। हैप्पी दोस्तों, ये बहुत जिद्दी लड़का है।
इसको निकालू कि नहीं बाबा? हैप्पी द पग, हैप्पी द पग, हैप्पी। ओ मम्मा, बच्चा, मेरा बेटू। दो दोस्तों, ये एक बार ऐसे सो गया ना तो जल्दी उठता ही नहीं है पोजीशन में। चलो देख रहे हैं दोस्तों कैसे नखरा कर रहे हैं। मस्त। देखिए दोस्तों, मम्मा आपने मुझे क्या पहना दिया था? अच्छा नहीं लग रहा था क्या बेटा? हाँ बोलो बाबा। हैप्पी दोस्तों, देखा आप लोगों ने, मैंने हैप्पी के लिए मतलब क्रिसमस के लिए मैंने थोड़ा सा शॉपिंग की थी। और भी अभी कुछ लेना है पर देखूंगी, अभी तो टाइम है, वो मिल जाएगा। ये देखिए, जब मैंने इसको तैयार किया ना, जस्ट एक लुक देख रही थी कि कैसा लगता है बाबा, तो मुझसे नाराज हो गया मेरा बेटा। हाँ, मुझसे नाराज हो जाता है बच्चा। बाबा चलो चलते हैं। तो दोस्तों, मैं कल इसको लेके जाऊंगी हेयर कट के लिए, और मतलब ग्रूमिंग करवाऊंगी। नेल वेल सब बढ़ गए हैं, कट करवा दूंगी। ये देखिए इसके नेल। नौटंकी बाज मेरा बच्चा, नौटंकी वाला बाबा। चलो ऐसे नीचे नहीं सोते बेटा, अभी कल आप फ्रेश हो जाओगे फिर अच्छे से मैं आपका ये भी चेंज कर दूंगी। हाँ, बर्थडे पे पहनाई थी ना, तो नया कल लेके दूंगी मेरे बाबा को। क्रिसमस गिफ्ट क्या चाहिए मेरे बेटे को? बोलो क्या चाहिए मेरे बच्चा को? तो दोस्तों, मैं आज कुछ बताना चाहती हूँ रिवर्स स्नीजिंग के बारे में, उसे कैसे ठीक किया जाए। सिंपल सी चीज है। ये आप देख रहे हैं हैप्पी की नोज। हैप्पी देखो, ये नखरे इसके, ये नखरे। हैप्पी उठो बेटा, तुम्हें बताओ कि कैसे ठीक करते हैं रिवर्स स्नीजिंग। चलो जल्दी उठो, जल्दी करो बेटा, जाना भी है। चलो। तो दोस्तों, यहाँ पे आप सीधा, मैं कैसे बताऊं आप लोगों को, एक मिनट, ये पकड़िए और ये रखिए। हाँ, एक मिनट हैप्पी। हे भगवान, मैं कुछ नहीं कर सकती हैप्पी। दोस्तों, सीधा बस इसको यहाँ रख के इसको ऐसे ऐसे यहाँ पे सहलाने का, यहाँ पे रख लेने का, ऐसे इसके नाक पे। कोई भी डॉग हो अगर उसको होता है तो यहाँ रखने का, और इसको ऐसे ऐसे करना, ऐसे ऐसे। तो क्या जल्दी ठीक हो जाता है। 2 साल पहले हैप्पी को रिवर्स स्नीजिंग बहुत होता था, बहुत। अब बंद हो गया है, उसके बाद से बंद हो गया है, अभी ठीक है। कुछ नहीं करना है दोस्तों, सिंपल सी चीज है, एकदम सिंपल सी चीज है, ज्यादा कुछ करना ही नहीं है। ये देखिए मेरे हैप्पी को, ये है मेरा हैप्पी। कुछ नहीं करना है, यहाँ ऐसे रख के और ऐसे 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 ऐसे, अगर यहाँ इसको नाक पे ऐसे रख के और इसको ऐसे करिए, ऐसे। अब ये सोया है ना, ये ज्यादा नाटक करेगा। देख रहे हैं अभी,
हैप्पी उठो, चलो बेटा। तो दोस्तों कैसे करना है मैं आपको फिर से बता देती हूँ। इसको यहाँ इसके नोज पे ऐसे रखें और इसको फटाक से ऐसे करें, ऐसे तो जल्दी ठीक हो जाएगा, है ना बच्चा? याद आया आपको ऐसे होता था? तो दोस्तों ऐसे करना है ताकि रिवर्स स्नीजिंग जल्दी ठीक हो जाए। रिवर्स स्नीजिंग जो छींक आती है और बहुत अजीब सी आवाज भी आती है साथ में, तो उससे ये बंद हो जाएगा। डरने वाली बात नहीं है, बस इसको ऐसे करके ऐसे कर दे। मैं ये खुद करती थी और अब बंद हो चुका है। 2 साल के बाद, 2 साल पहले होता था, अभी नहीं होता है, एकदम खत्म। तो दोस्तों ये देखिए, इसके फिर से बाल के थोड़े इश्यूज हो गए हैं, पता नहीं क्या होगा। डॉक्टर को वापस से मुझे लगता है विजिट करना है। देखिए कैसा हो गया है, तो मुझे लगता है डॉक्टर से बात करनी पड़ेगी। विटामिन्स की कमी से भी हो सकती है। तो मैं ब्लॉग को यहीं एंड करती हूँ। हैप्पी हैप्पी एंड कर दो ब्लॉग को, चलो चलो एंड करो। तो दोस्तों मम्मा ने जैसे बताया है वैसे ही करना है रिवर्स स्नीजिंग के बारे में। उससे सारी प्रॉब्लम दूर, सारी तो नहीं बट रिवर्स स्नीजिंग का खत्म हो जाएगा और एकदम ठीक हो जाएगा। और मैं बहुत ही थका हुआ हूँ, तो मैं आपसे कल मिलूंगा एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए हमारे चैनल को सपोर्ट करें, ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, ताकि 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 मैं और अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे वीडियोस बनाता रहूं। चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कर दे और ज्यादा से ज्यादा शेयर करे, भर भर के सब्सक्राइब करे। कल मिलूंगा एक नए व्लॉग के साथ। बाय बाय दोस्तों, बाय बाय। बटरफ्लाई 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 बटरफ्लाई, where are you going? बाय बाय दोस्तों।